हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड मैं जा रही हूँ अभी एंड वाओ सीधा कुछ बात ही नहीं किया है। मैं अभी जा रही हूँ बहन के साथ बाज़ार बिकॉज़ मुझे करना है रेड फूड चैलेंज। आज तो नहीं करूँगी, कल करूँगी, पर सामान आज ही ख़रीद रही हूँ बिकॉज़ कल टाइम नहीं रहेगा, मुझे वीडियोस भी बनाना है, तो सामान अभी ख़रीद रही हूँ। कल मैं वो करूँगी, वीडियो बनाऊँगी, तो आप लोग को दिखाऊँगी क्या क्या ख़रीदूँगी। मुझे जैसे तो पता नहीं, सोचा ही नहीं है कि मैं क्या ख़रीदूँगी। एक चीज़ बस पता है कि रामेन ज़रूर खरीदूँगी बिकॉज़ रामेन रेड होता है एंड आई लव इट ऑल्सो। पर जितना तक हो सके मैं नया नया फूड ट्राई करने का कोशिश कर रही हूँ, तो उसका रिव्यू भी करूँगी, तो इससे सब कुछ नया ख़रीद लूँगी। तो देखते हैं क्या होता है, कैसे होता है। स्टोर में जब पहुँचूँगी आप लोग से मिलूँगी। See you। देखिए इतना फ्रेश पाक चोई भी है, ठीक है। चेन्नई में नहीं मिलता है, यहाँ पर मिल जाता है इतना फ्रेश, वो भी सस्ता भी रहता है। और अभी है बाज़ार का धूमधाम। देखिए हमेशा मैं लेट से आती हूँ, तो आज सुबह ही है। देखिए ऐसा है। यहाँ को लेक सा ठूलो सा एक बहन बोली कौन सा स्टोर है, तो एक स्टोर खुला है ना यहाँ पर सुपर मार्केट रिसेंटली, तो नहीं और एक ऊपर। सो दिस वन इज़ ओपन लॉन्ग टाइम अगो। सो वहाँ पर एक स्टोर है, सुपर मार्केट बड़ा सा है। ऐसे तो मेरे घर के पास भी है वही ब्रांच, पर मैं यहाँ पर आ रही हूँ बिकॉज ये थोड़ा बड़ा है। एंड दिस वन इज़ नाइस। एनीवेज ब्लॉग कुछ और ही डायरेक्शन में जा रहा है। मेरा रेड फूड चैलेंज है, तो आपको थोड़ा सा मार्केट दिखाना था मेरे। दैट्स इट। सी यू गाइस व्हेन आई रीच स्टोर। वाला स्टोर है देखिए जिसका मैं बात कर रही हूँ, तो हिल्स ग्रोसरी। साइन मार रहा है बहुत, तो बहन भी आई है मेरे साथ। लेट्स सी व्हाट इज़ इनसाइड। बास्केट ले लेते हैं क्योंकि आज मैं कुछ ज़्यादा ही खरीदने वाली हूँ। ये तो पैकेट ही रेड है खाली, अंदर तो रेड नहीं होगा, तो ये सब तो नहीं ले सकती हूँ। मुझे रेड का ब्रेकफास्ट का कुछ आइडिया नहीं है, क्या खाऊँ। रेड में तो कुछ ब्रेकफास्ट का दिख नहीं रहा है। ये तो खाली तो नहीं खा पाऊँगी। मैं कुछ नहीं मिल रहा है। चिप्स तो मिल गया, ये हाँ ये चिप्स इन सकता था, ये चिप्स रेड कलर का। और इट्स ओके, आई टेक दिस रेड इन कलर। जूस रेड इन कलर इज़ दिस वन, बट मुझे ये स्टिंग पसंद नहीं, तो रेड में आई वांट टू ट्राई समथिंग वेरी न्यू। ये वाला रामेन तो मैंने बहुत ट्राई किया है, सो आई ट्राई द न्यू वन। दिस मस्ट बी रेड इन कलर। गाइस थोड़ा सामान चैलेंज के लिए और थोड़ा अपने लिए लाया है। देखिए आ गई, ग्रीन दिख रहा है पर कोई खुद का सामान भी है दूसरा वाला, तो रेड तो देख सकते हो। अभी नहीं दिखाऊंगी, बाद में दिखाऊंगी। Hi guys, welcome once again. It's another day. Today is the day I'm going to do the challenge, Red Food Challenge. So आप लोग को मैंने कल ही बताया था कि आई एम गोइंग टू द शॉप टू गेट द फूड बिकॉज समटाइम्स क्या होता है कि सुबह सुबह टाइम नहीं मिलता है। सो आई वाज लाइक जब टाइम है चली जाती हूँ बोल के, फिर सुबह सुबह कौन जाएगा वहाँ पर, दुकान खुला भी नहीं रहेगा। समटाइम्स आई थिंक ओपन्स बाय आई थिंक 8:39, तो सुबह सुबह कौन जाएगा। मैं ब्रेकफास्ट कभी भी जल्दी खा लेती हूँ। सो कल ही ला लिया सामान तो सारा, एंड टुडे फूड challenge actually होगा, and I'm so excited for this video because I think I wanted to do this for a very long time, almost a month, but time नहीं मिल रहा था। कभी कभी खाने का जंक इतना खाने का मन नहीं कर रहा था because red food challenge is something like you need to eat junk throughout the day। मतलब हेल्दी ऑप्शन भी होगा, पर मुझे रेड में इतना समझ भी नहीं आ रहा था खाना क्या है बोल के। एक तो आई थिंक इफ आई वॉज इन लाइक सिटीज़ वगैरह, तो सुपरमार्केट बहुत बड़ा रहता है ना, वहाँ ऑप्शंस बहुत ही ज़्यादा रहता है। सो इट्स वेरी इजी टू जस्ट पिक इट अप बिकॉज मैंने वीडियोज़ वगैरह में देखा है कि people just pick it up because there are so many options for red, green, yellow, especially all these colors because food यही color का होता है। But for me it was so difficult because खाना में इतना नहीं मिल रहा था। But whatever I chose, I hope लगे कि रेडी है बिकॉज कोई नूडल्स मैंने चूज़ किया है जहाँ मुझे फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, तो बाहर से तो लग रहा है कि रेडी है, पर पता नहीं, मतलब पिक्चर्स में तो दिखाया कि रेडी है, पर अंदर पता चले कि कुछ और ही कलर हो, ऐसा तो नहीं होगा। पर आई एम वेरी श्योर। सो जो भी पिक किया है मैंने फूड आइटम, मोस्ट ऑफ द फूड आइटम्स लाइक 95% ऑफ द फूड आइटम्स आर न्यू बिकॉज आई ऑल्सो वांट टू रिव्यू इट। मुझे जानना भी है कैसा होता है, क्या होता है। रिव्यू एज इन सेंस कि क्या पता अच्छा लगने लगे सो आई जस्ट डोंट वांट टू बी इन दैट सेफ जोन कि मैंने ये खाया है ये खाऊंगी बोल के। सो आई हैव चोज नया आइटम्स। आई थिंक 98% इनफैक्ट नॉट 95 सारा फूड आइटम नया है। सो आई एम प्रीटी श्योर आई विल लव इट बिकॉज मुझे इतना चूजी नहीं हूँ फूड में। बट लेट्स सी कैसा है। एकदम ही गंदा है तो आप लोग को बोल दूंगी। एंड नया नूडल्स भी चूज़ किया है। सो स्टे ट्यून एंड या बोलते बोलते बहुत लंबा हो गया है वीडियो। सो स्टे ट्यून एंड आई होप you guys are as excited as I am because for this
I'm really excited. So without any further ado, let's get started with the video. Ta-da! Hi guys, welcome. It's my breakfast time and for breakfast I'll quickly show you what's there. यहाँ पर है bread. I know it's not red पर ये जैम डालूंगी तो red हो ही जाएगा. किसान का लाया है नया पैकेट. And यहाँ पर drink के लिए I have basil seed drink with strawberry flavor. Ooh, looks nice. Let's see कैसा होता है. Quickly जैम लगाती हूँ और फिर आप लोग को दिखाती हूँ. ब्रेड और जैम तो ऑफ कोर्स आई हैव हैड बिफोर. ऐसा नहीं कि फर्स्ट टाइम खा रही हूँ. ये तो रिव्यू करने का ज़रूरत ही नहीं बिकॉज ब्रेड इज़ माई ऑल टाइम फेवरेट. इतना हार्ड है यार ये फॉइल. और दिस जैम. आई एम ईटिंग जैम आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम बिकॉज जैम से भी मुझे लगता है थोड़ा गला में खिचखिच होता है. बट आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दिस वन. मुँह में पानी आ रहा है. How to be? Kasi bolsa ये था. नहीं करो खुल गया ग्लास में. आई होप दिस इज़ नाइस. मेरा सुबह का कॉफ़ी छोड़ के मैं ये पी रही हूँ. This should be really nice. आप लोग को ब्रेड और बटर पसंद है कि ब्रेड और जैम? कमेंट डाउन बिलो. या ब्रेड और पीनट बटर. Nice. कितना था इसका दाम? Oh my God, this was 80 rupees. And इसका टेस्ट मुझे अच्छा नहीं लगा to be honest. It's like I don't know. It's like normal पानी में चिया सीड्स डाल दिया है. इतना टेस्टी नहीं है. स्ट्रॉबेरी का तो थोड़ा सा भी स्मेल नहीं आ रहा है. बस फ्लेवर डाल लिया थोड़ा. पानी से मोटा है पर हाँ आई डिड नॉट लाइक दैट. Seriously, no taste. Not going to buy this again. लिखा है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर कंटेन्स नो फ्रूट. पर फ्लेवर भी नहीं है. फ्लेवर में भी थोड़ा स्ट्रॉबेरी का स्मेल तो आता है ना पर एकदम ही नहीं है. नेवर माइंड. 80 rupees. I did not know that. मेरा ब्रेकफास्ट ख़त्म. अभी दूसरा खाऊंगी ब्रेड और मिलती हूँ आप लोग से लंच टाइम में. गाइस एक और ब्रेड ले लिया और जैम मेरा आधा ही ख़त्म होने वाला है. आधा से ज़्यादा इनफैक्ट क्योंकि कितना दिन के बाद खाई थी मैंने ब्रेड और जैम. आई टोटली लव्ड इट आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम. रिमाइंड्स मी ऑफ चेन्नई का दिन. Anyways, I will see you guys later in the lunch time. Have a lovely day ahead, guys. Bye. लंच के लिए मैं ये खा रही हूँ चिकन. ये रामेन है बुलडॉग का हॉट चिकन फ्लेवर रामेन. ये नया वाला आया है आई थिंक. मैंने पहले तो नहीं देखा था. और ये सिजलिंग हॉट ये मैं सोचा केक खाऊंगी जो लाया था मैंने पर वो आई थिंक मैं स्नैक्स में खाऊंगी. के अंदर होता है सॉस जो तो सबके अंदर ही होता है रामेन का. और यहाँ पर ये भी है. यहाँ पर वो वेज सीड्स हैं. यहाँ पर कैरेट्स वगैरह ड्राइड वंस. ये रामेन हो गया और ये ऊपर का ये ऊपर वेज. देखिए ओ इतना ही है बहुत कम है.
नूडल्स पक रहा है गाइस। तो ये है रामेन, ये तो सॉस डालूंगी तो रेडी होगा। आई एम प्रीटी श्योर ऑन दैट। Let's see, and this is veg, I guess. Chicken तो नहीं है ये. I just hope this is nice because मेरा lunch है ये. And I have ये Lay's. ये भी spicy होगा. बहुत स्पाइसी है। Oh my god, दोनों spicy. देखिए ये भी रेड है, हो ना? ये हाँ. थैंक यू। Oh. इतना तो था ना? थोड़ा compared to normal one. Let's see कैसा है ये. I just hope this is nice. रामेन तो कोई बुरा तो नहीं लगता है मुझे, पर this is the new one. ये ठीक ठाक, ये थोड़ा खट्टा खट्टा टैंगी है थोड़ा. आई डोंट लाइक इतना टैंगी मतलब इट्स नॉट बैड पर इट्स स्पाइसी गाइज, वेरी स्पाइसी. काला जितना ही है. टैंगी है थोड़ा. Maybe the sauce is tangy. Maybe. No? It is spicy. थोड़ा तो स्पाइसी है, थोड़ा नहीं बहुत ही है. जो नहीं खाएगा स्पाइस वो तो खा नहीं पाएगा ये. Oh my goodness. But I'm not going to buy this again. ठीक ठाक. I like it, but not something that I want to buy it again. Black one is anytime better. Quite spicy, man. ये खा रही हूँ गाइज, कुछ मीठा. आई थिंक मैं काला सा भी तीखा है. तो काला हमें खाते नहीं. आई थिंक उससे भी तीखा है वो. ये लाग्दैछ. पानी पिएर यस्तो भयो नि त. Let me eat this. मीठा चाहिए थे. ये तो मीठा लगेगा. जेली लाइक. हार्ड जेली. डरना भयो. मुंह इतना लाल हो गया. नोज रनिंग मैन. भाई धन्यवाद. रेड हो. त्यस्तो भएन त. रेड भयो हिजो. रातोमा चाहियो के कस्तो छ. ये मैंने फेंक दिया, इतना पसंद नहीं आया. This feels like I'm eating something. ये तो सच में guys, I would rate this ramen 5 out of 10. तो रात हिँड्नु पर्यो. I would rate this 5 out of 10 because पसंद नहीं आया. It's very tangy, not like the other ramens which I had, pink, yellow.
सो दीदी को ये बनाने के लिए बोल दिया। दिस इज नाइस। रैबिट अगेन। लव इट। लंच हो गया गाइस, अभी ये ख़त्म हो जाएगा तो स्नैक्स के लिए मिलती हूँ बिकॉज अभी तो इट्स जस्ट 12:30 1 o'clock इनफैक्ट। तो मुझे अभी वीडियो बनाना है तो अभी मैं मेकअप वेकअप करूँगी तो स्नैक्स मेरा मेकअप के साथ ही होगा बिकॉज आई हैव लॉट ऑफ प्रमोशन वीडियोज़ टू बी फिल्म्ड। लंच तो आई थिंक ब्रेकफास्ट को रेट करूँगी मैं 9/10 बिकॉज आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम आई हैड ब्रेड एंड बट आई मीन jam. It was so nice, so loved it, and the juice was like ठीक ठाक. Because of that I would rate it 9. This one I would rate it 10/10. This also I loved it. Chips is also nice, a little spicy but good. But this one 4.5 out of 10. Not going to try it again. And I'll see you guys in snacks time. Hi guys, oh my lord, I mean like I was editing the video जो कि ये अभी आज लाइव जा रहा है। मैंने रियलाइज़ किया कि स्नैक्स में मैंने जो खाया था वो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। तो मुझे लगा रिकॉर्ड हो गया, पता नहीं मैंने वो क्लिप मिस्टेकली में भी डिलीट कर दिया या कुछ कर दिया, पर है ही नहीं। मैं इतना ढूंढा मेरा दिमाग मतलब ख़राब हो गया, कहाँ चला गया पता नहीं। रिकॉर्ड तो हुआ था, मुझे जितना तक पता है, मैं कि इतना टाइम हो गया कि मैं फिल्मिंग कर रही हूँ तो इतना तो पता है कि रिकॉर्ड जब हो रहा है एकदम मैं देखती हूँ कि रिकॉर्ड हुआ कि नहीं हुआ। बिकॉज पहले बहुत हुआ है कि मैं मुकबांग किया फिर रिकॉर्ड ही नहीं हुआ ना, तो पता नहीं कहाँ चला गया। पर अब क्या ही कर सकते हैं। ऐसे भी मैंने व्लॉग तो बहुत पहले बनाया था रेड फूड चैलेंज, पर एडिट नहीं किया था। तो आज मैं एडिट कर रही थी, मैंने सोचा कि आज डाल दूँ, पर है ही नहीं वो क्लिप। बट नेवर माइंड, तो मेरा मन भुलाने के लिए बोल रही हूँ गाइस। मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं इतना एक्साइटेड थी रेड फूड चैलेंज के लिए और वो ही नहीं डाला है। पर कोई नहीं, मैंने स्नैक्स में रेड वेलवेट केक खाया था जो कि वॉज लाइक ठीक ठाक। मैंने ये बेकरी शॉप रहता है ना, वहीं से लाया था। इट वॉज ठीक ठाक, मैंने आधा ही खाया था। फिर उसके बाद मैंने पोमोग्रेनेट खाया था जो कि मैंने कितना दिन के बाद खाया था। और इतना पोमोग्रेनेट का मतलब इतना छोटू का मुझे 30 रुपये पड़ा था, खा लिया। पर रिकॉर्ड नहीं हुआ, नेवर माइंड। बट आई होप आप लोग देखोगे और पसंद आए। प्लीज़ गाइस मुझे ये मत बोलना कि कैसी लड़की कि रिकॉर्ड भी नहीं कर पाई बोल के। रिकॉर्ड किया था गाइस, पता नहीं मैंने डिलीट कर दिया या क्या हो गया। बिकॉज मेरा जीबी का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है, इसलिए मैं रिकॉर्ड भी नहीं कर रही हूँ आजकल। व्लॉग बहुत पुराना ही डाल रही हूँ क्योंकि जीबी बहुत फुल हो गया। तो मे भी रिकॉर्ड हो गया था, पर कभी कभी होता है ना जीबी फुल हो जाता है, टूंग होता है, सारा सेव ही नहीं होता। तो ऐसा ही कुछ हुआ होगा शायद, और पता नहीं क्या हुआ। जो भी हुआ कोई नहीं। अब येलो फूड चैलेंज आना बाकी है तो वो उसमें अच्छे से दिखाऊंगी आप लोगों को। स्नैक्स में भी भर्ती खाऊंगी और फिर आप लोगों को दिखाऊंगी। एंड लेट्स कंटिन्यू विद द वीडियो। It's dinner time and I am going to have this for dinner. I bought this Suta ramen. Let's see कैसा है। I think I bought this for 130 rupees। यहाँ पर ही लिखा हुआ है, देखिए कोरियन रामेन है। So let's see कैसा होता है। सामने का ये जो काला खाती हूँ ना वही है। तो let's see. We have soup का ये powdery thing and vegetable flakes. This is vegetarian then I think. पर अंडा दिखाया हुआ था, नहीं this is vegetarian. Yes. Here goes the noodles. It is patla noodles. Going to boil it for 5 minutes now according to the instruction. It's boiling, red, and sadly I don't have any juice, but it's okay. रात को soup काम कर देगा. Guys, I am having my dinner. Looks pretty nice though, but I really hope it's nice because lunch का भी बहुत अच्छा दिख रहा था. But I was so not happy with the lunch because I really did not like the soup, to be honest. I'm not a kind of person जिसको खाना इतना जल्दी पसंद नहीं आता. I'm a kind of person I almost love everything. But oh my god, that ramen, I don't know why I really did not like it. But yeah, I need to complete the challenge. So I thought, why not? Let's have it. First bite, guys. I'm already a kind of person who doesn't try new things, like especially food, because मुझे लगता है कि like you know waste हो जाएगा पैसा. What if I don't like it बोल के? But
ये भी गंदा रहेगा तो मैं नेक्स्ट टाइम नहीं करूँगी येलो फूड चैलेंज में। जो मैंने पहले खाया है वही ट्राई करूँगी अगर ये भी पसंद नहीं आया था। नूडल्स इट्स गुड, आई डिड नॉट एक्सपेक्ट दैट। मुझे लगा था अच्छा नहीं होगा बिकॉज पतला पतला सूप। दिस वन इज़ नाइस। ओ माय गॉड, मेरा सुन लिया भगवान। ये बोल रहा है कि नेक्स्ट टाइम ट्राई करो कुछ नया ही, मैं अच्छा हूँ बोल के। देखिए अच्छा है ये, आई लव्ड इट। नाइस नाइस, दिस वन इज नाइस। मोर लाइक शीन का तो मैंने टोटली टेस्ट भूल गई हूँ, बट आई थिंक आई लाइक दिस बेटर देन शीन बिकॉज शीन रामेन मुझे इतना पसंद नहीं है। आई डोंट नो, पहले पसंद रहता था पर विद टाइम इतना पसंद आना बंद हो गया। तो दिस वन इज़ क्वाइट नाइस। इट हैज़ लाइक, इट इज़ नॉट लाइक प्लेन, सम काइंड ऑफ फ्लेवर लाइक, मतलब अच्छा वाला सूप, मतलब पता है, नॉट टैंगी वन। इसमें चिकन चंक्स होता तो और भी क्या अच्छा रहता। मनीष भी साइड में बिरयानी खा रहा है यहाँ पर मैंने, but I cannot eat that because that's not red. And yeah, I'll see you guys once I have my meal. मनीष भी खा रहा है। Kamsamida. Actually my dessert. इसके बाद मैं आप लोग से बात करने वाली थी बट मनीष ने कट कर दिया। It's nice. Rating out of 10. 6. I'll try. That's a 6. The cream is not good. Chocolate one good, it's nice though. Which one Depends on is your this? preference, huh? Strawberry. Guys, it's like, oh, sorry, but it's like cough syrup ka, right? I don't like it. I'm so sorry, but I'm wasting it. मुँह में काट दिया, इतना अच्छा हो रहा था। That was my dessert. I would rate that 2. Not even 2. इससे ज़्यादा भी नहीं खा पाऊँगी। Anyways, I'll see you guys later. No, I was about to. This was my dessert, and this was supposed to be red. Packet it was red, huh? It's not red. I did not like it. The taste is so bad. I mean like toffee जैसा, cough syrup ही से अच्छा रहता है. I don't know. I really don't like it. Not gonna buy it again. Hi guys. वीडियो एडिट कर रही थी, मैंने स्नैक्स का तो मिस कर दिया पर एंडिंग भी आई थिंक मैंने ये वीडियो का किया ही नहीं। आई वॉज सो टायर्ड बिकॉज फिल्मिंग, आई ऑलमोस्ट फिल्म 5 to 6 hours और इवन मोर, सो आई वॉज सो टायर्ड। उसके बाद मैंने सोचा था पेट में जाऊँगी और अच्छे से आउटरो करूँगी ये वीडियो का, बोल के आई टोटली फॉरगॉट। सो इट्स टुडे लाइव, मतलब आज का ही दिन है। Thank you so much for watching. If you guys are still watching my video, and I know the video has become so long. I mean 23 legit minutes. I mean like I think that's me, but I talk a lot, and it was kind of food review as well, not just a challenge. तो मुझे नया food मैंने लिया था so that I can try, and मुझे पसंद आया तो next time you know I can hop on with my snacks and everything. So आप लोग भी try कर लो बोल के, but most of the food I did not like it. मैंने टेस्ट भी भूल गया कैसा था। I just remember that केक का टेस्ट, Swiss cake or something. Oh my god, I was like it was really not nice, and other was ठीक ठाक. Like I did not like the lunch का ramen as well, but it was like pretty ठीक ठाक, but never going to try that again. You know, 130 rupees, not going to waste on that. Anyways, thank you so much for your love and support. I will see you in my next one, and of course the video has become pretty long like I mentioned earlier, but I hope you'll enjoy it as much as I did while filming the video. And yellow food challenge भी जल्दी आने वाला है, but I will make sure yellow food challenge is
इन अ प्रॉपर वे, यू नो, मतलब मैं भूलूँ ना कुछ, स्नैक्स ना भूलूँ, एंड आउटरो इंट्रो अच्छे से करूँ, एंड ऑल्सो दैट यू नो क्या बोलने वाली थी यार, मैं भूल गई. एनीवेज, द वीडियो इज ऑलरेडी बिकम टू लॉन्ग, आई एम मेकिंग इट लॉन्गर. सो आई विल सी इन माय नेक्स्ट वन. थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग, एंड आई ऑल्सो मेक श्योर येलो फूड चैनल का मुझे याद आ गया कि छोटा बनाऊंगी, इतना लंबा नहीं करूँगी, लाइक 25 मिनट का वीडियो, लाइक वाओ, आई एम जस्ट गोइंग टू मेक 12 to 15 minutes, because फूड भी रिव्यू करूँगी. बट स्टे ट्यून्ड एंड थैंक यू फॉर वाचिंग. बाय.